दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि छींक रोकना कितना खतरनाक हो सकता है? दोस्तों, छींक आना एक स्वस्थ जीवन के लिए बेहद जरूरी है। जब कोई बाहरी तत्व हमारे शरीर में प्रवेश करता है तब हमें छींक आती है, लेकिन इस छींक को रोकना हमारे शरीर के लिए बेहद हानिकारक हो सकता है। दोस्तों, वैसे तो छींक को रोक पाना नामुमकिन है क्योंकि इसकी रफ्तार 160 किलोमीटर पर आवर होती है, लेकिन फिर भी अगर आप छींक रोकते हैं तो आपके कान के पर्दे फट सकते हैं और आपकी आंखों से खून तक आ सकता है और दिमाग की नसें भी फट सकती है। दोस्तों, इस कारण कभी भी छींक रोकने की कोशिश ना करें।